पवित्र तीर्थ नगरी पुष्कर में आज सुबह से ही बारिश का दौर शुरू हो गया है, जिसकी वजह से मौसम सुहावना हो गया है और लोगों को गर्मी से भारी राहत मिली है। रुक रुक कर आज बारिश का दौर जारी है। हालांकि गत रात्रि से ही बारिश शुरू हो गई थी और उसके बाद सुबह भी बारिश शुरू हो गई है। बारिश की वजह से मौसम में भी ठंडक आ गई है। दिनेश पाराशर, ब्रह्म पुष्कर न्यूज।